so hi guys welcome back to my youtube channel so guys आज की सुद्रें बात करनी वाल है कि guys अगर आप फोन पे business application को इस करते हैं तो guys आप अपने फोन पे business application को update कैसे करेंगे अगर guys आप अपने फोन पे business application को update time to time नहीं करेंगी तो guys आपको जो भी नह नय अपडेट मिले गया गैस आपका कभी भी आपका payment settlement नहीं होगा वहाँ पर रुख जाएगा तो वही problem वहाँ पर आता है तो गैस अगर आप अपने business application को update नहीं कियें तो आप अपने business application को update कैसे करेंगे तो finally आपको बताने वाले हैं तो गैस आज की वीडियो बहुत ज़्यादे इंट्रेस्टिंग और नालेजबर होने वाली है तक देखें और चनल पर नया है तो प्लीज आप चैनल को subscribe कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरे नए-ने वीडियो की update आप तक सबसे पहले पहले आपको अपने फोन पर बिजनेस अप्लीकेशन को अपडेट करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा आपको फोन पर बिजनेस अप्लीकेशन को ओपिन कर लेना है तो जैसे आप अपने फोन पर बिजनेस अप्लीकेशन को आप यहां से ओपिन कर लेंगे उसकी बा available in the latest version of phone pay business app update the app now तो कैसे यह कह रहा है कि अगर आप अपने phone pay business application को update करेंगे तो आपको वहाँ पर latest features मिलेगा latest version मिलेगा तो कैसे आपको नोटिफिकेशन भी आपकी फोन पर business application में दे रहा है तो आपको simply क्या करना पड़ेगा आपको यहाँ पर update ना वाले options पर क्लिक कर देना या तो आपको directly यहाँ पर play store को open कर देना उसके बाद में आपको वहाँ पर जो अप्डेट करना चाते हैं तो आप यहाँ से बीडेट कर सकते हैं न था आगर आप यहाँ से अपडेट करना पर इस अपकर आप इस तरीके से आपको वहाँ पर नएने फीचर्स मिलेंगे पर जाब सिम्पलेट हो चुगा on इस पर टाप करने के बाद में कि सब मेरा यहां पे application open हो करके आचुका आपको यहां पर कहीं पर update को option नहीं मिला है तो इस तरीके से आप अपनी application को update कर सकते हैं तो आसा करते हैं कि दोस्तों आपको वीटियो प्संट आए होगे तो वीटियो हो तो प्लीस दोस्तों आप चिन को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाएं तक कि मेरे नए नए वीडियो की आपडेट आप तक सबसे पहले पहुचिए तो चले गाइस में अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम